फर्स्ट है ये वाला, यहाँ पे एक ही साइड डिज़ाइन है, तो मैं आपको पहन के दिखाती हूँ। सो गाइस मैंने पहन लिया है, अब मैं आपको दिखाती हूँ। चारों साइड से ढक लिया है ये मास्क ने मेरा मुंह, तो आप कोई भी डिसीज से बच सकते हैं और कफिंग आती हो तो ये भी पहन सकते हैं। अब दूसरा दिखाती हूँ मैं। दूसरा है ये वाला, जिसमें दो साइड आते हैं। ये एक सिंपल डिज़ाइन और दूसरा है एक ऐसा डिज़ाइन। मैं दोनों साइड पहन के दिखाऊंगी। पहले ये साइड मैंने पहन लिया है, आपको दिखाती हूँ। चारों एंगल से ढक दिया है ये मास्क ने मुझको। अब इसका दूसरा एंगल। सो मैंने पहन लिया है, अब दिखाती हूँ। तो चलो अब मैं आपको दूसरे ऑप्शंस दिखाती हूँ। अब है ये वाला डोरेमोन वाला, ये गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए है। अंदर ऐसा है और बाहर ऐसे लॉन्ग स्ट्रिप्स दिए हुए हैं, जिसके आपके बच्चों के आपके कान नहीं दर्द होते, छोटे बच्चों के कान नहीं दर्द होते। तो मैं आपको ये पहन के दिखाती हूँ। सो गाइस मैंने पहन लिया है, दिखाती हूँ। ये चोंच टाइप लगेगा आपको, बर्ड की जो चोंच होती है ना उसका टाइप लगेगा, लेकिन ये पूरी तरीके से कवर कर लेता है। तो ये लास्ट था, उसके दो डिज़ाइंस आ गए थे, इसलिए मैं इसको 4 में काउंट कर लेती हूँ, क्योंकि जो 4th है वो मैंने चूज़ किया है।